ଆପଣ ଜାଣିଥିବେ ଯେତେବେଳେ ଗୋଟେ କଲ୍ ଆସୁଛି ସେତେବେଳେ ମୋବାଇଲର ରିଙ୍ଗଟୋନ୍ ବାଜୁଛି। ତ ସେଇ ରିଙ୍ଗଟୋନ୍ଟା କେମିତି ଆପଣ ଚେଞ୍ଜ କରିବେ, କେମିତି ଆପଣ ସେଟ୍ କରିବେ, ତା ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓରେ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଜଣାଇଦେବି। ଯେକୌଣସି ବି ମ୍ୟୁଜିକ୍ ଆପଣ ରିଙ୍ଗଟୋନ୍ରେ ରଖିପାରିବେ, ଯେକୌଣସି ବି ସଙ୍ଗ, ସେଟା ଆପଣଙ୍କ ଇଚ୍ଛା। ଆପଣ କେମିତି ରଖିବେ ତା ହିଁ ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓରେ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଜଣାଇଦେବି। ଚାଲନ୍ତୁ ଆଉ ଡେରି କରିବାନି, ଭିଡ଼ିଓଟାକୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରି ଜାଣିବା। ହେଲେ ତାହା ପୂର୍ବରୁ ଭିଡ଼ିଓଟାକୁ ଗୋଟେ ଲାଇକ୍ କରନ୍ତୁ। ଚ୍ୟାନେଲକୁ ନୂଆ ଆସିଥିଲେ ଏବେ ହିଁ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରି ବେଲ୍ ଆଇକନକୁ ପ୍ରେସ୍ କରି ଅଲ୍ରେ କ୍ଲିକ୍ କରି ରଖିବାକୁ ଜମାରେ ବି ଭୁଲନ୍ତୁ ନାହିଁ। फास्ट मु मोबाइल सेटिंग को ओपन करूची तापर आपण एमती किछि देखिया पाउथबे। देखंतु ऊपर गोटे सर्च बार रहिछि ना, एयर पे क्लिक करके आपण रिंगटोन भी सर्च करि परिबे। नले आपण स्क्रॉल डाउन करले एठी देखिया को पाइ जिवे साउंड्स एंड वाइब्रेशन। म जेमते एठी लिखा हिछ, म एयर पे क्लिक करूची। क्लिक करछनी या पारे बर्तन आपण एमती किछि देखिया पाउथबे। मु स्क्रॉल डाउन करके आसुची, एठी गोटे दिया हिछि रिंगटोन देखिया पाउथबे। सिंपली मु रिंगटोन ऊपर क्लिक करूची। क्लिक करसिया पारे एठी देखिया पाउथबे कस्टम लिखा हिछ ना, ऑन दिस डिवाइस मोर जा रिंगटोन बर्तन अछि से रिंगटोन रो नेम टाइटल लिखा हिछि। मु यार पे क्लिक करछि। क्लिक करिया पारे मोर डिवाइस रे जति सब म्यूजिक बा सॉन्ग रहिछि से सब जाको एठी शो होउछि। मु जोटा बर्तन रिंगटोन रखिया को चाहूछि ताको मु एठी सिलेक्ट कर दोउछि। देखंतु एई जो सॉन्ग ता रहिछि ना, मु आको रिंगटोन रे रखिया को चाहूछि। तो सिंपली मु यार पे क्लिक करछि। तापर मु बैक कर देली। बैक कर सरिया पारे एठी जोटा मु एबे सिलेक्ट करली से रिंगटोन दा बर्तन एठी सेट हे सारछि। आको मु बैक भी करि परिबि। फाइनली बर्तन रिंगटोन टी मोर चेंज हे सारछि। आयो फ्रेंड्स, आपण जानि पारथिबे केमती रिंगटोन सेट करा जाय। निहाती भाबरे भिडियोटी हेल्पफुल हेतियो तबे लाइक कर देबे, शेयर भी कर देबे, आ चैनल को सब्सक्राइब करिया को जमार भी भूलिबेनी। काहे ना एई टाइप रो हेल्पफुल वीडियो मोर चैनल रे आगु देखिया को मिल जिवो। देखा आपण आ गोटे नवा वीडियो रे, सेति पंत मते विदाय दियंतु। बाय बाय, टेक केयर।